मैं लाजपत नगर में। हाय, गुड मॉर्निंग। वेरी गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग। हैप्पी टू सी मोहित जी शाइनिंग ब्राइट इन रेड ऑन द स्क्रीन। थैंक यू मैम। सो यस, एनी स्पेसिफिक रीजन व्हाई 5th ऑफ एवरी मंथ? ऐसा नहीं है, बाकी सबका अगर हो जाता है तो दैट्स गुड। कि इट्स नथिंग ऑफ दैट सॉर्ट मैम। I thought there was some specific reason by specific date. So it's a lovely chapter today. It's called Magic Footsteps. ये आपको हर जगह gratitude walk के नाम से नजर आएगा. In fact, this is one particular chapter जो Abraham Hicks and Dr. Wayne Dyer के, you know, like they both have spoken a lot about the very immense benefits of gratitude walk is what they call. हम यहाँ पे magic footsteps बोल रहे हैं. डॉक्टर वेन डायर और अब्राहम हिक्स अपने बुक में इसको ग्रैटिट्यूड वॉक बोलते हैं. एंड इसके बहुत ज्यादा इट रियली गेट्स लाइक वो जो शुक्राने की एनर्जी होती है, इट गेट्स इनटू सर्कुलेशन एंड इनटू रोलिंग. और इस इमेज में, और ये मतलब ये बहुत ही हैंडी हमारी प्रैक्टिस है. कभी भी लो फील करना है, कभी भी यूनिवर्स से बात करना है, कभी कुछ सेल्फ रिफ्लेक्शन करना है, कभी भी कुछ परेशानी चल रही है मन में, यू नो, वन कैन जस्ट गो फॉर अ ग्रैटिट्यूड वॉक. सो इस इमेज में इट इज नथिंग बट एक रास्ता बना हुआ है और उस पे खूब सारा ग्रैटिट्यूड का मैजिक डस्ट है. सो वी हैव टू जस्ट कीप वॉकिंग ऑन इट. मतलब वो सर्कुलेशन चलता रहता है और जब मूवमेंट को ग्रैटिट्यूड के साथ कंबाइन करते हैं तो उसके मिरेकल्स होते हैं. ये छोटी छोटी चीजें जो होती हैं ये हमको पता नहीं होती हैं कि किस तरह से काम करते हैं, बट करती बहुत बड़े रूप में. So we'll read this chapter. बहुत लंबा chapter नहीं है ये, in fact one of the smallest chapters है, but बहुत powerful है. So हाँ जी मोहित जी, please पढ़िए. Day 19, magic footsteps. Quote: 100 times every day, I remind myself that my inner and outer life depend on the labors of other men, living and dead. And that I must exert myself in order to give in the same measure as I have received and am still receiving. Unquote. Albert Einstein, 1879-1955, Nobel Prize winning and physicist. With those words, Einstein gave us a gift equal to his scientific discoveries. He gave us one of the magical secrets to his success. Gratitude every day. Einstein is the inspiration behind today's magical practice, and you are going to follow in his footsteps to bring success to your life. Today, like Einstein, you will say thank you 100 times, and you are going to do it by taking 100 magic footsteps. While it might seem unbelievable to you that taking footsteps can take a difference to your life, you will discover that it is one of the most powerful things you can do. Quote, God gave you a gift of 86,400 seconds today. Have you used one to say thank you? Unquote, William A. Ward, 1921-1944, writer. To take magic footsteps, you take one step and in your mind say the magic words thank you as your foot touches the ground, and then again say thank you as your other foot touches the ground. One foot thank you, next foot thank you, and continue saying the magic words with every footstep. The best thing about magic footsteps is that you can take any number of magic footsteps anywhere and at any time. Through your house from one room to another, walking to get your lunch or coffee, taking the trash out, walking to a business meeting, on your way to catch a cab, train, or bus. You can take magic footsteps on your way to anything that is important to you, like exams, a date, a job interview, an audition, to meet a client, to the bank, ATM, dentist, doctor, hairdresser, to see your team play in a sports game, down corridors,
through airport terminals, in parks, or from one block to another. I take magic footsteps around my home, from my bed to my bathroom, kitchen to my bedroom, and outside to my car and the mailbox. Whenever I walk down a street or walk anywhere, I choose a point as my destination, and I put gratitude in my footsteps all the way. एक सेकंड मोहित जी, हम यहाँ पे थोड़ा सा ब्रेक ले लेते हैं. सो इसमें शुरू में बताया हुआ है अबाउट आइंस्टीन एंड ही इज द इंस्पिरेशन बिहाइंड दिस पर्टिकुलर प्रैक्टिस. सो आइंस्टीन का ये होता था, दैट अल्बर्ट आइंस्टीन का ये कोट है, 100 times एवरी डे आई रिमाइंड माई सेल्फ दैट मेरी अंदर की और बाहर की दुनिया, ठीक है, अंदर की दुनिया मतलब मेरी हेल्थ भी जो है वो भी किसी और की वजह से है ना. अंदर की दुनिया हमारी किसी और की वजह से ही है, जो कम्फर्ट हम अंदर फील करते हैं, खाना जो हम खाते हैं, या हमने तो ग्रो नहीं किया ना, हमारे बस घर में बन जाता है, ये पता नहीं किसने ग्रो किया, कौन लेके आया. पानी है जो हम पी लेते हैं बस टैप ऑन करके, लेकिन ऑब्वियसली हमारी वजह से नहीं पानी हमारे घर में आता है. यू नो देयर आर सो मेनी पीपल इन्वॉल्व बिहाइंड ब्रिंगिंग दैट वाटर, ठीक है. तो हमारा जो एक एक सेल अंदर बन रहा है वो भी किसी और की वजह से होता है, वो हमारा उसमें हमारा कोई क्रेडिट नहीं है, ठीक है. वी जस्ट कुक द फूड एंड वी ईट इट. इतने सारे लोग उसके पीछे इन्वॉल्व रहते हैं, इतने लोगों के शोल्डर्स पे हम चढ़ के फिर ये काम करते हैं, यू नो. तो हमारी पूरी अंदर की दुनिया और हमारी बाहर की दुनिया, बाहर की दुनिया मतलब जो घर जिसमें हम रहते हैं, जो ऑफिस है जहां हम जाते हैं. इनफैक्ट अल्बर्ट आइंस्टीन बहुत ग्रैटिट्यूड देते थे उन सारे साइंटिस्ट के लिए जिन्होंने उनके पहले एक्सपेरिमेंट्स किए थे, रिसर्चेस की थी, जिनकी वजह से वो बहुत बड़े फिजिसिस्ट बने, यू नो. मतलब अल्बर्ट आइंस्टीन ने बहुत ज्यादा सोलर सिस्टम और इन सब पे बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए हैं. सो दैट्स व्हाट ही सेज, दैट मेरी जो दुनिया है वो मेरी मेरे कारण नहीं है, मेरी बनाई हुई नहीं है. सब कुछ जो मेरी जिंदगी में है, अंदरूनी और बाहरी, सब कुछ किसी और की वजह से है. इट इज बिकॉज ऑफ द लेबर्स ऑफ अदर मैन, चाहे वो जिंदा है या वो मर चुके हैं, है ना. हो सकता है हमारा जिसने घर बनाया हुआ आज दुनिया में नहीं हो, बहुत सालों से घर बना हुआ है इस तरह से, और फिर वो ये बोलते हैं कि और इसलिए ये मेरी ड्यूटी है कि मैं एग्जर्ट करूं अपने आप को, ताकि उसी प्रोपोर्शन में मैं दे पाऊं जिस प्रोपोर्शन में उन लोगों ने मेरी जिंदगी को आसान किया है. दैट्स व्हाट ही सेज. एंड देन ऑफ कोर्स वी नो अल्बर्ट आइंस्टीन गॉट अ नोबेल प्राइज फॉर बीइंग द फिजिसिस्ट, और बहुत बड़े रिसर्चेस करने के लिए, ठीक है. सो इतने हम्बल इंसान थे वो. नॉर्मली पीपल में बहुत एटीट्यूड होता है कि अरे आई हैव व्हाटएवर, मतलब ग्रैटिट्यूड नहीं देते हैं, ठीक है. सो दिस इज व्हाट वी कैन लर्न फ्रॉम हिम. तो आज का जो ये वाला चैप्टर है, ये रोंडा बॉयन बोलती है कि ये उन्हीं से डिराइव्ड है, उन्हीं की, ही इज द इंस्पिरेशन बिहाइंड इट. और उन्होंने हमको मतलब ये वाला, सो ही गेव वन ऑफ द मैजिकल सीक्रेट्स. उन्होंने अपने हर इंटरव्यू में, अपने हर उसमें बताया कि मेरा रीजन इतने बड़े फिजिसिस्ट होने का, जब उनको नोबेल प्राइज भी मिला था तब भी उन्होंने यही बोला था कि दिस इज लाइक, ये वो अवार्ड ये शेयर करेंगे उन सारे लोगों के साथ जिन्होंने उनके पहले यू नो लाइक रिसर्चेस करी थी इस फील्ड में, जिनकी वजह से उनका काम आसान हो गया. तो वो इतना ज्यादा ग्रैटिट्यूड में रहते थे. और अल्बर्ट आइंस्टीन का ये नियम था, इट वॉज हिज प्रैक्टिस, दैट वो रोज 100 ग्रैटिट्यूड करते थे. मतलब नियम से, मतलब दिस वॉज वन डिसिप्लिन ही हैड, दैट ही वुड ऑलवेज डू 100 ग्रैटिट्यूड एवरी डे, ठीक है. तो आज हम अपनी सक्सेस के लिए लाइफ में उनको ही फॉलो करेंगे, है ना. और आज हम 100 टाइम्स वॉक करते करते थैंक यू बोलेंगे. सो ये आज की हमारी प्रैक्टिस होगी. और उसमें लगेगा कि इतनी छोटी सी चीज है, कैसे इतना बड़ा डिफरेंस आएगा, मतलब ऐसे तो कोई भी बोल ले, बट हम बोलते नहीं है ऐसे, ठीक है. तो मूवमेंट के साथ जब आप शुक्राने को कंबाइन कर रहे हैं तो उसका बहुत मिरेकल की तरह रिजल्ट आता है ना. और इसीलिए इसमें लिखा हुआ है दैट इट माइट सीम अनबिलीवेबल टू यू दैट फुटस्टेप्स लेने से कैसे आपके लाइफ में डिफरेंस आ सकता है, बट यू विल डिस्कवर दैट इट इज वन ऑफ द मोस्ट पावरफुल थिंग्स यू कैन डू, ठीक है. उस वक्त पता नहीं लगेगा, अगर आप परेशान हो और आप वॉक कर रहे हो और अपने आप को सिर्फ बोल रहे हो थैंक यू थैंक यू थैंक यू, ठीक है, लगातार बोल रहे हो आप, आपने 3 मिनट बोला, 4 मिनट बोला, अब उसकी वजह से उस वक्त पता नहीं लगेगा क्या डिफरेंस आया है, लेकिन आप अपनी टर्न अराउंड स्टोरी, जो आपकी सिचुएशन अभी चल रही है उसकी टर्न अराउंड स्टोरी आप नियर फ्यूचर में अगले दिन
तीन घंटे बाद नेक्स्ट मॉर्निंग या कभी भी जरूर विटनेस करोगे, ठीक है। कभी कभी इंस्टेंटली चेंज नहीं होती है, बट जो एनर्जी आपका ना एक भी थैंक यू वेस्ट नहीं होता, ठीक है। ये हमेशा याद रखना, अगर आप फील लो कर रहे हो और उस वक्त भी आप किसी और चीज के लिए थैंक यू बोल रहे हो, आपका एक भी थैंक यू वेस्ट नहीं जाता, ठीक है। एक भी थैंक यू डस्टबिन में नहीं जाता है, वो यूनिवर्स के पास चला जाता है मैग्नेट की तरह अट्रैक्ट होके, और वो एनर्जी आपकी आपकी लाइफ में आ जाती है, किसी ना किसी फॉर्म में आ जाएगी। कई बार इंस्टेंटली नहीं आती है, क्योंकि यूनिवर्स और हमारी लैंग्वेज को मीट करने के लिए हमको अपनी फ्रीक्वेंसी या वाइब्रेशन रेज करनी पड़ती है। वी हैव टू बी इन द हैप्पियर जोन, ठीक है। यूनिवर्स हमसे बातें तभी कर पाता है, क्योंकि ऑब्वियसली इट डजंट हैव अ माउथ टू टॉक टू अस। सो यूनिवर्स फोर्सेस जो भी है कम्युनिकेट्स विद अस ओनली व्हेन वी आर इन द सेम फ्रीक्वेंसी, यानी कि हम हैप्पी जोन में रहेंगे। जब ग्रेटिट्यूड में नॉन स्टॉप होते हैं, लव में होते हैं, एक्साइटमेंट में होते हैं, जॉय में होते हैं, तब जाके हमारा अलाउंस होता है, वी अलाउ द फोर्सेस टू कम इनटू आवर लाइफ एंड एक्सर्ट इट्स इन्फ्लुएंस, ठीक है। तो इसीलिए कई बार इंस्टेंटली रिसीव नहीं हो रहा, बट आपने जो वो 2-3 मिनट ग्रेटिट्यूड वॉक करके थैंक यू बोला है ना, वो मल्टीप्लाई होके वो आपकी किटी में जमा हो गया, ठीक है। वो आपकी किटी में जमा हो गया, आपका बैंक बैलेंस बढ़ गया है ग्रेटिट्यूड का, और वो मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है, और वो फिर जरूर आता है। सो दिस इज वॉट इट इज। तो विलियम ए वॉट का जो सेंटेंस है कि गॉड ने हमको 86,400 सेकेंड्स दिए हैं टोटल एक दिन में, उसमें से क्या हमने एक के लिए भी थैंक यू बोला है? हाँ बोला है, हम लोगों ने तो बोला ही है, बहुत सारा बोला है, ठीक है। सो आज बस हमको मैजिक फुटस्टेप्स लेके, जैसे ही हमारा पैर जमीन पे छुएगा और हम कहीं पे भी जाएंगे तो हम थैंक यू बोलेंगे। आउट लाउड बोलना है, मन में अगर आप बोल रहे हो तो ठीक है, मतलब बहुत अच्छी बात है कि थैंक यू मन में तो बोल ही रहे हो, माइंड में भी होना बहुत जरूरी है। लेकिन अगर आउट लाउड किसी भी तरह बोल सकते हो, सॉफ्टली धीरे धीरे भी अगर बोल सकते हो तो यू कैन डू दैट, ठीक है। आज की प्रैक्टिस में तो हमको कोशिश करके आउट लाउड ही बोलना है, लेकिन कोई बात नहीं, अगर आप नहीं बोल पाते हो जोर से तो मन में बोल लेना, ठीक है। और एक पैर से थैंक यू, दूसरा पैर सामने पड़ रहा है तो थैंक यू, थैंक यू ऐसे नहीं करना है, एक पैर थैंक दूसरा पैर यू नहीं करना, Thank you, इस तरह से, ठीक है। That is what, according to the book, this is how it is, okay? और इसमें लिखा हुआ है, सबसे अच्छी बात होती है कि जो magic footsteps होते हैं, आप कितने भी नंबर के कर सकते हो, मतलब obviously, according to today's practice, हमको वो 90 seconds के लिए ही करना है, 100 footsteps 90 seconds में होते हैं, अगर आप आराम आराम से चल रहे हो तो, ठीक है। लेकिन इसमें लिखा हुआ है, आप कितने भी footsteps, कितनी भी बार, किसी भी जगह पे ले सकते हो। तो इसमें बताया हुआ है जैसे रॉन्डा बर्न ने, कि जैसे अगर आप अपने एक रूम से दूसरे रूम में जा रहे हो तो उसमें आपको हार्डली मे बी 10 seconds या 5 seconds लगेंगे, कोई बात नहीं, उसमें भी आप थैंक यू बोलते बोलते जाओ, ठीक है। अगर आप अपना लंच या कॉफी लेने के लिए जा रहे हो तब भी आप थैंक यू बोल बोल के जाओ। अगर आप ट्रैश डस्टबिन्स को बाहर रख रहे हो, ठीक है, तब भी आप थैंक यू बोलते बोलते जाओ। अगर आप कैब ट्रेन बस कैच कर रहे हो तब भी थैंक यू बोलो। एग्जाम देने जा रहे हो तो थैंक यू बोलो। किसी डेट पे जा रहे हो आप अपनी, थैंक यू बोलो। जॉब इंटरव्यू पे जा रहे हो तो थैंक यू बोलो। क्लाइंट से मीटिंग के लिए जा रहे हो, बैंक जा रहे हो, हेयरड्रेसर के पास, डॉक्टर के पास, थैंक यू आप बोलते हुए जाओ, ठीक है। एंड यू विल सी द मैजिक हैपन इन योर लाइफ। सो रॉन्डा बर्न ने अपने बारे में लिखा है कि मैं जब अपने बेड से उतर के बाथरूम तक भी जाती हूँ तब भी मैं थैंक यू वॉक करती हूँ। जब मैं किचन से बेडरूम आती हूँ या मैं अपनी बाहर कार में बैठने जाती हूँ तब भी मैं थैंक यू बोलती हूँ। जब मैं स्ट्रीट में वॉक कर रही होती हूँ तब भी मैं थैंक यू बोलती हूँ, ठीक है। सो दिस इज हाउ शी डज इट। सो वी विल रीड इट फर्दर। हाँ जी मोहित जी, so you are on mute, sir. I guess so. If you take notice of how you are feeling before you begin, then you will notice a big difference in how you feel after you have taken magic footsteps. It does not matter if you cannot get much of a feeling of gratitude while you are taking them. I promise you, you will still feel happier afterward. If you are feeling down, magic footsteps will make you feel better. And even if you are feeling great, magic footsteps will lift your spirits even higher.
To take the most effective magic footsteps, take magic footsteps for about 90 seconds. This is how long it will take the average person to take 100 steps at a leisurely pace. This practice is not about taking 100 steps exactly, but taking at least that number of steps, because it will probably take that number of footsteps to make a difference to the way you feel. Once you are clear on the approximate distance, you can take your 100 steps of gratitude anytime during the day. Don't count the footsteps when you are doing that when you are doing the practice, because you will be counting instead of saying thank you, the magic words with each step. When you have completed today's magical practice, you will have said the magic words thank you 100 times. How many days of your life have you said thank you 100 times? And Einstein did it every day. Magic practice number 19, magic footsteps. 1, count your blessings. Make a list of 10 blessings. Write why you are grateful. Reread your list. And at the end of each blessing, say thank you, thank you, thank you. And feel as grateful for that blessing as you can. Point number 2, take 100 magic footsteps for about 90 seconds in gratitude anytime during the day. Point 3, with each footstep, say and feel the magic words thank you. Point number 4, just before you go to sleep tonight, hold your magic rock in one hand and say the magic words thank you for the best thing that happened during the day. Yeah, thank you. Thank you, Mohitji, so much for reading so beautifully. Thank you. And so much of word clarity. Thank you so much, ma'am. So, going further, it says that jabhi bhi, now ye wali jo practice hoti hai na, ye hum roz kar sakte hain, because obviously 90 seconds ke liye to hum roz walk karte hi hai na, kabhi idhar se udhar, kabhi ghar mein kar lete hain, kabhi bahar karte hain, कभी कभी पार्किंग से लेके बिल्डिंग जहां पे भी हम गए सपोज बैंक, सो पार्किंग से बिल्डिंग तक जाने में इतना टाइम लगता है. सो डू दैट. सो हाउ आई डू दिस प्रैक्टिस की थोड़ा सा अब हम ग्रेजुएट हो गए मेरे बहुत सालों से कर करके. सो आई कॉल इट मैजिक प्रैक्टिस ऑफ सक्सेस. सो व्हेन आई गो टू ऑफिस इट इज मैजिक प्रैक्टिस ऑफ सक्सेस. सो ग्रेटिट्यूड फुटस्टेप्स ऑफ सक्सेस. ओके. So when I go for a walk in the morning, to phir tab hota hai ki these are this is magic footsteps of perfect health. Okay, kabhi kabhi ye hota hai magic footsteps of perfect happiness. To apna aap khud apna wala bana lo ki aaj aapko happiness ke liye karna hai, aaj aapko thank you bolna hai good health ke liye, aaj aap thank you bolna chahte ho apni great work success ke liye. To jab office ja rahe ho to parking se office mein, wo mere magic footsteps hote hain of great success at work. And for a beautiful day. So, agar kisi occasion pe ja rahe hain, dinner pe, party pe, to gratitude this of lot of fun and laughter. You know, so magic footsteps of fun and laughter. To aap apne liye decide kar lo ki aaj aap usme kin kin cheezon ke liye thank you bologe. Because aap mein se bahut sare log bahut mahinon se ye practice kar rahe hain. You know, to agar aap bahut mahinon se kar rahe ho, to magic footsteps aur ye sab, ye hamara part of life ho gaya hai. है ना, मतलब हम जब भी वॉक करते हैं बहुत बार बहुत दफा करते हैं हम लोग ये लोग मैजिक फुटस्टेप्स. जब भी आप लो फील करते हो, आपको समझ में नहीं आ रहा, आपको एंग्जाइटी हो रही है, आपको किसी चीज पे डाउट हो रहा है, आपका कोई काम नहीं बना या कोई भी ऐसी चीज, तो उसके लिए आपको बहुत सारा थैंक यू बोलने की जरूरत होती है. पहले फर्स्ट यू हैव टू से थैंक यू, देन ओनली यू विल रिसीव. ओके, दैट्स वेरी वेरी क्लियर. सो हम ये करके आज ये वाला प्रैक्टिस है that हमको 90 seconds के लिए minimum, तो minimum 90 seconds है. ऐसा नहीं कि गिनने में लगे हुए वो वन हो गया ये हो गया, ऐसे नहीं गिनना नहीं है, minimum 90 seconds है. obviously अगर मैं आपको बोलूंगी तो I'll say कि 5 minutes का आप timer लगा के फिर आप walk करो, ठीक है, ताकि आपको गिनना नहीं पड़े. और वो timer लगा के 5 minutes, it's not 90 seconds, okay, उससे भी आप multiply करो ज्यादा, और सिर्फ thank you thank you thank you thank you बोल के आप walk करो. You can walk outside, you can walk in the house, you can walk in your balconies, you can walk apni terrace pe, apne jahan pe bhi jo jagah hoti hai, jahan aapko milti hai. Waise practice ke hisab se, sirf 90 minutes bola hua hai.
और वो भी दिन में एक बार, लेकिन ये लिखा भी हुआ है दैट यू कैन डू इट एज मेनी टाइम्स एज यू कैन. तो जितना ज्यादा सिर्फ थैंक यू के मोड में रहेंगे, इसकी वाइब्रेशन यूनिवर्स बहुत कान खोल के सुन रहा होता है, ठीक है, बिकॉज ये प्रैक्टिस ही ऐसी होती है. मतलब ये थैंक यू जो ग्रेटिट्यूड वर्ड होता है, इससे लोगों की जिंदगियां बदल जाती हैं, ठीक है. सो वी विल एडॉप्ट दिस प्रैक्टिस अपनी लाइफ में जितनी ज्यादा हो सकती है. स्पेशली ये सबसे अच्छा टूल होता है जब आप बहुत लो फील कर रहे हो, जब आपके पैसे नहीं आ रहे हैं, जब आपका कोई काम अटका हुआ है, या फिर जब आप लो वाइब्रेशन में होते हो और आपको समझ में नहीं आ रहा, आपकी सपोज किसी से आर्ग्यूमेंट हुई है, ठीक है, एंड यू आर नॉट लाइकिंग द होल सिचुएशन अराउंड इट. सो उस वक्त आप सिर्फ कुछ नहीं करना, अपने दिमाग को खाली करो और उस वक्त मैजिक फुटस्टेप्स करो. आप देखना कि अगर आपने 2-3-4 मिनट भी कर लिया, कई बार इमीडिएट रिजल्ट नहीं आएगा, लेकिन वो टर्न अराउंड स्टोरी आपकी ऑलरेडी सेट इन हो जाती है यूनिवर्स में, पैरेलल यूनिवर्स में, और वो जरूर आपको दिखेगी द मोमेंट आपका वाइब्रेशन खुद का रेज होता है, यानी कि जब आप ग्रेटिट्यूड एंड लव में होते हो, लाइक खुशी के मोड में होते हो, ठीक है. इसीलिए लिखा हुआ है कि कोई फर्क नहीं पड़ता अगर आपको एकदम से ग्रेटिट्यूड नहीं, ऑब्वियसली परेशान है तो ग्रेटिट्यूड कैसे आएगा मन में ना. अगर आप बहुत परेशान हो, चिंता में हो, फियर है किसी चीज का, ठीक है, तो ऑब्वियसली अच्छी फ्रीक्वेंसी कैसे आएगी ऐसी सिचुएशन में, है ना. इट डजंट मैटर इफ यू कांट गेट मच ऑफ अ फीलिंग. तो अगर आप बोल रहे हो, आप इसको टेक्निकली बोलो, मैकेनिकली बोलो, ठीक है, नई फीलिंग नहीं आ रही है तब भी बोलो अपने मुंह से. सो इट डजंट मैटर अगर आपको फीलिंग नहीं आ रही ग्रेटिट्यूड की जब आप कर रहे हो, बट रॉनबा ने लिखा है आई प्रोमिस यू विल स्टिल फील हैप्पियर आफ्टरवर्ड्स. ओके, सो व्हेन यू फीलिंग डाउन, आप ये सबसे अच्छा तरीका है अपनी एनर्जी को चेंज करने का, जो मैं बार बार बोलती हूँ ना, अपनी एनर्जी चेंज करो, फीलिंग चेंज करो, यू नो, डोंट ड्वेल इन वरी एंड फियर एंड ऑल ऑफ दैट, क्योंकि फिर हम वो बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करने लग जाएंगे, ठीक है. सो दैट्स अबाउट इट. और यही लेना है, लाइक ये ऐसे माना जाता है कि अगर आप आराम आराम से चल रहे हो तो 100 फुटस्टेप्स आपके 90 सेकेंड्स में होते हैं, इसलिए लिखा हुआ है 90 सेकेंड्स, बट ये मिनिमम है, ठीक है. ऐसा नहीं कि आप 90 सेकेंड्स करके छोड़ दो, आप प्लीज इसको 5 मिनट्स एंड 7 मिनट्स तक कर सकते हो. पावर बुक में 5 मिनट की इंपॉर्टेंस बताई हुई है रॉन्डा बर्न ने, कि 5 मिनट करने से आपकी बहुत पावरफुल फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाती है बॉडी में, ठीक है. एब्राहम हिक 7 मिनट्स बोलती हैं. सो जो भी है 5 मिनट्स 7 मिनट्स, हम 7 मिनट्स कर लेते हैं, 5 मिनट्स कर लेते हैं. अब 24 घंटे में से अगर हम 5 मिनट और 7 मिनट सिर्फ ग्रेटिट्यूड वॉक कर भी लेंगे तो क्या है, मतलब इट इज अ वेरी गुड थिंग टू डू. और हम इंस्टेंटली, आप समझ लो कि आपके अकाउंट में बहुत फॉर्च्यून ऐड हो रहा है, यू नो, ये प्रैक्टिस करने की वजह से. और अकाउंट में जब पैसा जाता है तो आपके लिए वो अवेलेबल रहता है जब आपको मोस्ट जरूरत पड़ती है उस वक्त. ये इस तरह से होता है. तो ग्रेटिट्यूड के अकाउंट में, यूनिवर्स के बैंक में आपके ग्रेटिट्यूड का खाता खुल गया है. वो तो खुल गया था बहुत पहले, अब उसमें ऐड करते रहो, उसमें जमा करते रहो, जमा करते रहो, और वो जब आपको जरूरत पड़ेगी ना तो हमेशा आपको विड्रॉ करना भी नहीं पड़ेगा, वो अपने आप आपके पास आता है. दैट्स हाउ यू नो लाइक giving the universal forces are, but humko pata hi nahi tha kaise tap karna hai abhi tak. So that is how we have to do it, okay. So isme likha hua hai, this practice is not about taking 100 steps exactly, but taking at least that number of steps, because it will probably take that number of footsteps to make a difference to the way you feel, okay. So that is how you have to do it. Don't count the footsteps while doing. As I told you, agar aapko bahut hi quantity, mujhe, I love quantifying things. I love quantifying things. मैं हर चीज को quantify करती हूँ. मैं जब पढ़ती भी हूँ कोई किताब तो मैं सोचती हूँ कि आज मुझे इसके 4 pages पढ़ने हैं minimum. You know, तो इस तरह से when I do my footsteps per day morning to night, मैं quantify करती हूँ. फिर पहले मुझे लगता था कि मैं बहुत mechanical चीजों में जा रही हूँ quantify. फिर मुझे लगा कि क्यों, nature में भी तो सब कुछ quantity है. एक दिन में 24 मतलब घंटे होते हैं, you know, एक पूरे साल में 365 days होते हैं. The distance of the sun and the moon, the distance of the earth and sun, सब quantified ही तो है ना, सब कुछ ही quantified है. जो time है जिसके हिसाब से हम चलते हैं वो भी quantified है, कि 1 घंटे में 60 seconds होते हैं. तो मुझे लगता है कि क्यों quantity को हम अच्छी चीजों के लिए क्यों नहीं use कर सकते. हम quantity को ठीक है उस चीजों के लिए use कर सकते हैं, कभी कभी quantify ज्यादा करना अच्छा नहीं होता, ठीक है, लेकिन why not quantify. I think इससे targets meet करने में, अपनी fitness goals को set करने में बहुत अच्छा रहता है. यहाँ पे भी तो हमको 90 ही बताया है ना, ये भी तो क्वांटिटी है, isn't it? So 9 planets होते हैं, वो भी क्वांटिफाइड है. So everything quantified, you know, everybody used to tell me also earlier, why do you quantify so much? And you can just do what you want. I said, no, I'm, it helps me reach my targets.
टारगेट्स ऑलवेज क्वांटिफाइड. विदाउट क्वांटिफाइंग मेरे ख्याल से कोई खास सक्सेस का मेजर नहीं हो पाता. तो हर चीज ना थोड़ी सी मेजरेबल होनी चाहिए. कभी कभी मेजर क्वांटिटी से होता है, कभी कभी हाउ यू फील से मेजर होता है, तो जो भी है. बट आई लव क्वांटिफाइंग थिंग्स एंड दिस बुक इज प्रीटी मच. आज इस वाले चैप्टर में भी बहुत क्वांटिफाइंग का वो आया है ना. 86,400 सेकेंड्स होते हैं एक दिन में, या उस तरह की चीजें, 90 सेकेंड्स, 100 फुटस्टेप्स, ये सब क्वांटिटी तो है. तो इसीलिए व्हाई नॉट क्वांटिफाई. क्वांटिफाई को अगर हम अपनी ग्रोथ और प्रोग्रेस के लिए यूज कर रहे हैं, सो व्हाई नॉट. सो इट्स ऑलवेज फन टू क्वांटिफाई थिंग्स, यू नो, लाइक इट्स ऑलवेज फन टू सेट टारगेट्स फॉर योरसेल्फ दैट यू नो एट द गैप ऑफ एवरी 2 months आई विल विजिट दिस प्लेस, और यू नो लाइक आई विल डू दीज मेनी ट्रेवल्स, और यू नो दीज नंबर ऑफ डेज. व्हाई नॉट, आई मीन लाइक वी कैन गो अहेड एंड डू दैट एंड इट्स एक्चुअली फन. और बहुत मेजरेबल हो जाती है सारी चीज, क्योंकि सक्सेस को मेजर करने में बड़ा मजा आता है फिर, है ना. So we can do that. So that's about it. Aaj hum 100 time Albert Einstein se inspiration leke kar rahe hain, kyunki wo roz 100 gratitude bolte the. To aaj hum minimum 100 kar rahe hain. Theek hai, main dobara bol rahi hoon, koshish karo isko please 90 seconds ke upar karne ki, because ab hum 12th pass karke, graduate pass karke, post graduation mein aa gaye na gratitude ki duniya mein. To ab humko thoda sa step up aur pace change karna padega apni practices ka. Na? We don't want to get into the trap of being in the comfort zone, because so I count my blessings, ye hamara bahut comfort zone hai. To ab hum at least 4-5 practices roz kar sakte hain, hai na. Magic dust hum roz kar sakte hain, 10 logo pe to kar hi sakte hain. Magic footsteps hum roz karenge, theek hai. Fir uske baad the magic wand at least 1 person ke liye roz kar sakte hain, hai na. रोज एक पर्सन के लिए हम इमेजिन करेंगे बैठ के. अभी 24वें दिन आएगा मैजिक वॉन्ड, जो लोग पहली बार ही बुक कर रहे हैं उनके लिए. काउंट माई ब्लेसिंग्स और मैजिक रॉक हम रोज ही करते हैं, है ना. सो जो लोग वर्क एरियाज में हैं, वो वर्क्स लाइक मैजिक भी कर सकते हैं. वर्क्स लाइक मैजिक लिख के नहीं करना होता, बट अपने सारे क्लाइंट्स, अपना सारा पैसा, अपने ऑफिस, ऑफिस में बिजली, टेबल, चेयर, यू नो लाइक वट एवर, पेन, पेपर, जो जो ऑफिस में है, जिन जिन लोगों ने हमको पैसे दिए हैं, अगर हमारे स्टूडेंट्स हैं, हमारे क्लाइंट्स हैं, हमारे पेशेंट्स हैं, उन सबके लिए बहुत सारा थैंक यू. दे मेक इट मीनिंगफुल फॉर अस, यू नो. हम तो ठीक है अपने टैलेंट के साथ बैठे ही हुए हैं, बट वो जब तक आके हमको पैसे नहीं देते, तब तक हम उस बिजनेस को बिजनेस बोल भी नहीं सकते. तो हमको बहुत जरूरी है कि अपने क्लाइंट्स और अपने उनके, मतलब जितने भी लोग हैं जो हमसे सर्विसेज अवेल कर रहे हैं किसी भी तरह की, ठीक है, हम उनके लिए बहुत सारा थैंक यू बोले. सो ये सारी चीजें तो हम कंटिन्यू करके रहेंगे, और ये हमको करते रहना चाहिए, तभी ग्रैटिट्यूड विल बिकम अ वे ऑफ लाइफ. जैसे रोंडा बर्न बोलती है ना, दैट ग्रैटिट्यूड हैज नाउ बिकम माय वे ऑफ लाइफ एंड इट इज अ पैटर्न इन माय सबकॉन्शियस माइंड. ठीक है, काश हम भी ऐसा बोल पाए कन्विक्शन के साथ. दैट इज वॉट वी हैव टू डू टूडे. ठीक है, सो ये 100 फुट स्टेप आइंस्टीन डिड इट एवरी डे, वी विल ऑल्सो डू इट. विल डू मोर देन, यू नो, विल, ऐसे कहते हैं ना, जब मेंटोर से ज्यादा, सबसे बड़ा गुरु दक्षिणा ही होती है कि आप मेंटोर से जिंदगी में आगे निकल जाएं, है ना. सो हम अगर मेंटोर्स हैं तो हम कोशिश करते हैं कि हम रोज 5 मिनट करें. हम नहीं करेंगे, 90 सेकेंड ज्यादा बढ़ाएंगे. देन वी विल सी द ब्यूटिफुल मैजिक रोल इन टू आर लाइफ. सो इसलिए आज के जो प्रैक्टिस में, सुबह सुबह काउंट योर ब्लेसिंग्स, जिसमें हम 10 ब्लेसिंग्स लिखेंगे या लिख चुके हैं, एंड वी री रीड दैट लैंग्वेज विल बी आई एम सो हैप्पी एंड ग्रेटफुल दैट दिस इज दिस बिकॉज दिस, आई एम ट्रूली ग्रेटफुल दैट डिड इट बिकॉज दिस, लाइक दिस वी हैव टू डू. और फिर वो 10ों को हमको री रीड करना होता है, और 3 बार थैंक यू थैंक यू थैंक यू बोलना है. ठीक है, बिकॉज 3 times थैंक यू सेट्स द यूनिवर्सल फोर्सेस इन टू क्रिएशन मोड. फिर उसके बाद आज हम मिनिमम 100 मैजिक फुट स्टेप्स होंगे, अप्रोक्सीमेटली 90 सेकेंड्स के लिए, एनी टाइम ड्यूरिंग द डे. ठीक है, सुबह की नहीं है, दिन में 3 बार कर लेना आज, व्हाई नॉट, लेट्स डू इट. ठीक है, एंड विद ईच फुट स्टेप से एंड फील द मैजिक वर्ड्स थैंक यू. ठीक है, और रात को मैजिक रॉक प्रैक्टिस, यू टेक द स्टोन इन योर हैंड, मुट्ठी बंद करके पूरे दिन को स्क्रैच बीनीथ द सर्फेस एंड सी कि आज ये हुआ, थैंक यू, आज उसने मुझे कॉम्प्लीमेंट दिया, थैंक यू, फिर और क्या हुआ, फिर मैंने चाय पी, वाज सो नाइस, थैंक यू सो मच, उसके बाद मैंने लंच किया, लंच वाज सो टेस्टी, थैंक यू फॉर दैट, फिर उसके बाद यू नो दैट ड्राइव वाज सो ब्यूटीफुल, थैंक यू, इस तरह से. ठीक है, और फिर उसमें से बेस्ट चीज निकालेंगे दिन भर में क्या हुई, और फिर वो करते करते हम सो जाएंगे. दिस इज वॉट इज द प्रैक्टिस फॉर टूडे, एंड नाउ वी गो टू द अदर बुक.
how to find the ideal vibe. आयान ये चैप्टर आपको डेडिकेटेड है, ये वाला टॉपिक. बाकी तो जितने भी मैंने हमारे ग्रुप में सब मैरिड है, ठीक है. सो ये आयान के लिए चैप्टर, ये टॉपिक डेडिकेटेड है. सो वी विल जस्ट गेट गोइंग. हाउ टू अट्रैक्ट एन आइडियल वाइफ. पूनम यू रीडिंग? यस मैम. या हाउ टू अट्रैक्ट द आइडियल वाइफ. Affirm as follows. I now attract the right woman who is in complete accord with me. This is a spiritual union because it is divine love functioning through the personality of someone with whom I blend perfectly. I know I can give to this woman love, light, peace, and joy. I feel and believe I can make this woman's life full, complete, and wonderful. I now decree that she possesses the following qualities and attributes. She is spiritual, loyal, faithful, and true. She is harmonious, peaceful, and happy. We are irresistibly attracted to each other. Only that which belongs to love, truth, and beauty can enter my experience. I accept my ideal companion now. As you think quietly and with interest on the qualities and attributes which you admire in the companion you seek, you will build the mental equality equivalent into your mentality. Then the deeper currents of your subconscious mind will bring both of you together in divine order. Yeah, so ये बहुत लंबी सी affirmation है. जिनको भी ideal wife चाहिए वो लिख सकते हैं इसको. कल हमने ideal husband का देखा था, ठीक है. तो ideal husband की दूसरी affirmation थी, ideal wife की दूसरी affirmation है ना. सो बिकॉज मैन एंड वुमेन में डिफरेंस होता है. मैन किसी को चाहिए तो उसमें अलग तरीके से लिखा हुआ था, ऑल्दो वो डॉक्टर जोसेफ मर्फी के अपने थॉट एंड अंडरस्टैंडिंग से लिखा हुआ था. बिकॉज तब ऑब्वियसली वुमेन इतना काम नहीं करती थी. देवर देयर इन द हाउस टू हैव चिल्ड्रन, लुक आफ्टर द चिल्ड्रन एंड टू बी इन द हाउस मोस्टली. देवर नॉट स्टेपिंग आउट टू अर्न मनी दैट टाइम. तो उन्होंने उस हिसाब से लिखा था. बट ठीक है, इसमें बहुत अच्छे से ये लिखा हुआ है दैट वो मेरी जिंदगी को फुल, कंप्लीट और वंडरफुल बनाती है. तो ठीक है, ये आप अपने अपने पार्टनर के लिए भी लिख सकते हैं. तो इसमें हस्बैंड या वाइफ है, अगर आप लिव इन रिलेशनशिप्स में रहना चाहते हैं, आप अपने जिंदगी में पार्टनर अट्रैक्ट करना चाहते हैं, तो ये टोटली सबकी कॉल है. आजकल सेक्सुअलिटी भी अलग अलग होती है, विच इज सो नाइसली ब्यूटिफुली एक्सेप्टेड बाय ऑल ऑफ अस. तो वो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है. बट जिस भी तरीके का पार्टनर चाहिए, चाहे आप उसे शादी कर रहे हैं, चाहे आप उसके साथ कुछ टाइम रहना चाहते हैं फिर आप शादी करें, चाहे आप यू नो यू जस्ट वॉन्ट अ गुड यू नो लाइक अ सोलमेट इन योर लाइफ एंड वट एवर, जो भी जिस भी तरह का पार्टनर चाहिए, तो हम इस तरह के एफर्मेशन कर लेते हैं. क्योंकि बहुत लंबी लंबी सी एफर्मेशन है, लेकिन इसमें सब कुछ बहुत मतलब थ्रू एंड थ्रू और क्लियरली. सो जब बहुत विविड और क्लियर इमेज हम देते हैं यूनिवर्स को कि ये हमारी सारी रिक्वायरमेंट्स हैं, तो उसी हिसाब से उतनी ही क्लैरिटी के साथ हमारे पास जवाब आता है. सो वी वॉन्ट समवन, अ वुमन हु गिव्स लव, लाइट, पीस एंड जॉय, विच इज सो ब्यूटिफुल. आई थिंक ये मैन के लिए भी कर सकते हैं कि अ मैन हु गिव्स लव, लाइट, पीस एंड जॉय, और जो हमारी जिंदगी को फुल, कंप्लीट एंड वंडरफुल बनाए, और जो भी उसकी क्वालिटीज एंड एट्रीब्यूट्स है कि वो स्पिरिचुअल है, लॉयल है, फेथफुल है, ट्रू है, हारमोनियस है, पीसफुल है, हैप्पी पर्सन है, और हम दोनों इररेजिस्टिबली एक दूसरे को अट्रैक्ट हो. इसमें लिखा हुआ है वी आर इररेजिस्टिबली अट्रैक्टेड टू ईच अदर, ठीक है, दैट एंड दिस इज हाउ एंड देन आई एक्सेप्ट माई आइडियल कंपेनियन नाउ, ठीक है. ये बोल के खत्म करना है, तो लंबा सा है, इसको लिखना पड़ेगा, और इसको दिन में एटलीस्ट मॉर्निंग में उठते से ही और रात में सोने के पहले इसको रीड करना पड़ेगा, ठीक है. सो विच इज बहुत ब्यूटिफुल लैंग्वेज में इसको लिखा हुआ है, और बहुत क्लैरिटी के साथ किस तरह से.
एंड देन धीरे धीरे जब हम ऐसी इस पैराग्राफ को या इस एफर्मेशन को बार बार पढ़ेंगे तो ये हमारे सबकॉन्शियस माइंड में पैटर्न बनेगा और बहुत जल्दी इस तरह का पर्सन हमारी जिंदगी में मैग्नेटाइज हो जाएगा, अट्रैक्ट हम मैग्नेटाइज कर लेंगे, यानी कि अट्रैक्ट हो जाएगा. फिर नो नीड फॉर थर्ड मिस्टेक. नो नीड फॉर थर्ड मिस्टेक. रिसेंटली अ टीचर सेड टू मी, आई हैव हैड 3 हस्बैंड्स एंड ऑल 3 हैव बीन पैसिव सबमिसिव एंड डिपेंडेंट ऑन मी टू मेक ऑल डिसीजंस and govern everything. Why do I attract such type men? I asked her whether she had known that her second husband was the effeminate type, and she replied, "Of course not. Had I known, I would not have married him." Apparently, she had not learned anything from the first mistake. The trouble was with her personality. The trouble was with her personality makeup. She was very masculine, domineering, and unconsciously wanted someone who would be submissive and passive so that she could play the dominant role. All this was unconscious motivation, and her subconscious picture attracted to her what she subjectively wanted. She had to learn to break the pattern by adopting the right prayer process. Yeah, अब ये real life example है उस female का जो कहती थी जिनके 3 husbands थे पहले और वो तीनों की तीनों बहुत ज्यादा मतलब totally इसकी income पे depend करते थे, कोई decision नहीं बना पाते थे और बहुत passive थे, like laid back attitude. तो इसको बहुत गुस्सा आता था, पहला पति ऐसे मिला तो वो मतलब पूरा डिसीजन सब कुछ इसी को करना पड़ता था, उसने इसको छोड़ दिया. दूसरा वाला पति मिला तब भी उसका वैसे ही था, वो भी उस पर डिपेंडेंट, कोई डिसीजन नहीं बनाता था, ठीक है, और पूरे टाइम तो उसको भी छोड़ दिया. फिर एक और हस्बैंड मिला, उसके साथ भी यही वाली प्रॉब्लम थी. तो कहते हैं ना कि जब तक आप यूनिवर्स आपको बार बार एक्सपीरियंस दे दे के सिखाता है, यू हैव मतलब टू चेंज योर सेल्फ. सो उसका क्या था, उसके दिमाग में था कि वो बहुत ही यू नो लाइक डोमिनेटिंग किस्म की वुमेन थी, तो उसको लगता था कि वो बिल्कुल अपना थंब रूल. बहुत सारे ऐसे वाइफ्स होते हैं जो डिसाइड करते हैं कहाँ जाना है हस्बैंड को, क्या करना है, क्या खाना है, कितना खाना है, ठीक है, और क्या पहन के जाना है. जैसे वो चाहते हैं वैसे ही उनको नचाए, यू नो लाइक, और वो बेचारे हस्बैंड्स की ऐसी जिंदगी हो जाती है कि उनको वो उनका बिहेवियर हो जाता है, उनको पता भी नहीं लगता कि वो डोमिनेट हो रहे हैं यू नो फीमेल से. सो वो कभी इधर जा रहे हैं कभी उधर जा रहे हैं. यू नो देयर आर वेरी फ्यू वाइव्स हु वुड एक्चुअली से दैट यू नो डू व्हाट यू लाइक टू डू, डू मतलब गो वेर यू वॉन्ट टू गो. सो इस तरह से अब उस फीमेल का नेचर ही ऐसा था, बड़ी मैस्कुलिन सी थी, बहुत ही डोमिनेटिंग नेचर था. तो अब जो सबकॉन्शियस में पैटर्न है वही तो आप अट्रैक्ट करोगे ना, जिस तरह जो आपका सबकॉन्शियस बिहेवियर जो पैटर्न है कि आपको ऐसा ही पति चाहिए था जो थंब रूल आपके मतलब मुट्ठी में रहे पूरे टाइम, तो उसको ऐसे ही पति मिलते थे. फिर वो पति मिलता था फिर उसको लगता था कि अरे ये क्या, ये तो सारा मैं ही कर रही हूँ, मुझे ही करना पड़ रहा है, ठीक है. तो इस तरह से ये नेगेटिव पैटर्न जो उसकी जिंदगी में था वो किस तरह से ब्रेक हुआ हम देखते हैं. हाँ जी. हाउ शी ब्रोक द नेगेटिव पैटर्न. द अबव मेंशन्ड वुमन learned a simple truth. When you believe you can have the type of man you idealize, it is done unto you as you believe. The following is the specific prayer she used to break the old subconscious pattern and attract to her the ideal mate. I'm building into my mentality the type of man I deeply desire. The man I attract for a husband is strong, powerful, loving, very masculine, successful, honest, loyal, and faithful. He finds love and happiness with me. I love to follow where he leads. I know he wants me and I want him. I'm honest, sincere, loving, and kind. I have wonderful gifts to offer him. They are goodwill, a joyous heart,
and a healthy body. He offers me the same. It is mutual. I give and I receive. Divine intelligence knows where this man is, and the deeper wisdom of my subconscious mind is now bringing both of us together in its own way, and we recognize each other immediately. I realize this request to my subconscious mind, which knows how to bring my request to pass. I give thanks for the perfect answer. She prayed in the above manner night and morning, affirming these truths and knowing that through frequent occupation of the mind, she would reach the mental equivalent of that which she sought. Yeah, so it is a very big affirmation for all the girls who want a man to be strong, powerful, loving, very masculine, successful, honest, loyal, faithful, all of that. Okay, so this kyunki unka behavior aisa tha to unko ye wali affirmation di thi ki aap aise karo aur that wo man bahut love and happiness aapse find kare, and I love to follow where he leads, because she would never follow that guy wherever he would go. Okay, so then it says further that I know he wants me and I want him. I'm honest, sincere, loving and kind. Because earlier she was not very loving and kind. She was very dominating. You know? I have wonderful gifts to offer him. They are goodwill, a joyous heart and a healthy body. And he offers me the same. So this is the affirmation jo isme likha hua hai, that hum ek dusre ko recognize karte hain immediately, hum kar rahe hain, aur main ye release kar rahi hun ye wali request apne subconscious mind ko, ki jo bhi ye inhone bola tha ki is tarah ka inko chahiye partner, to wo release ki inhone ye request apne subconscious mind ko, which knows how to bring my request to pass. So I give thanks. So hamesha aap dekho thank you bol ke usko seal kar dete hain, hai na? To Jesus ne bhi Bible mein yehi likha hai jo maine aapke liye padha tha. So you don't have to fret and worry about anything. So you just request to the universe, to your subconscious mind, to God, and complete it by thanksgiving. Ye Bible mein likha hua hai ki apni request do aap apne subconscious mind ko, God ko, jo bhi aap bolte ho, bhai Guruji ko, jinko bhi, Krishna ko, kisi bhi Lord ko, aur usko thanksgiving deke usko seal kar do ki thank you Lord for giving me this. Theek hai, jo yahan pe bhi liya, I give thanks for the perfect answer. मतलब मुझे आंसर चाहिए, मुझे ऐसा आदमी चाहिए, इस तरह का चाहिए, मैं बहुत उसको प्यार दे रही हूँ, वो भी मुझे बहुत प्यार दे रहा है, मुझे बहुत लव फील कर रहा है, एंड आई गिव थैंक्स फॉर द परफेक्ट आंसर. तो पहले से थैंक यू बोल के उसको सील कर दिया, तो थैंक्स गिविंग कर दिया. ठीक है, और एक्चुअली डॉक्टर जोसेफ मर्फी ने इतना ज्यादा बाइबल को इतना कोट भी नहीं किया इसमें, बट ये एक्चुअली चर्च में पास्टर थे, और उसके बाद इन्होंने ये किताबें, मतलब जो वो पास्टरशिप उन्होंने छोड़ के उसके बाद उन्होंने किताबें और इसे लिखना शुरू किया था. So that is how it is. So this is what we can affirm. और ये female जो थी, इन्होंने दिन रात इस वाली prayer को किया, और फिर उसके बाद you know frequent occupation of the अपने mind को इसी में engage करके रखती थी कि नहीं नहीं ऐसा आदमी चाहिए, because तीन तो उनके divorce हो चुके थे, है ना? And finally देखते हैं कि कैसे हुआ आगे जाके. हाँ जी. The answer to her prayer. Several months went by. She had a great number of dates and social engagements, none of which was agreeable to her. When she was about to question, waver, doubt, and vacillate, she reminded herself that the infinite intelligence was bringing it to pass in its own way, and that there was nothing to be concerned about. Her final decree in her divorce proceedings were granted, which brought her a great sense of release and mental freedom. Shortly afterward, she went to work as a receptionist in a doctor's office. She told me that the minute she saw the physician, she knew he was the man she was praying about.
Apparently, he knew it too, because he proposed to her the first week she was in the office, and their subsequent marriage was idly happy. The physician was not the passive or submissive type, but was a real man, a former football player, an outstanding athlete, and was a deeply spiritual man, though he was completely devoid of any sectarian or demonizational affiliation. She got what she prayed for because she claimed it mentally until she reached the point of saturation. In other words, she mentally and emotionally united with her idea, and it became a part of her in the same way that an apple becomes a part of her bloodstream. Yeah, तो किस तरह से वो जो affirmation पिछले वाले topic में हमने पढ़ी थी कि वो बार बार कर रही थी to the point of saturation, ठीक है, और उसके बाद finally उनका बहुत अच्छे से divorce वगैरह हो गया third husband से, और वो लगातार क्योंकि ये वाली affirmation कर रही थी, तो obviously इस तरह का इंसान उनकी जिंदगी में आना ही था, because she was repeatedly doing this. So, इस बीच में वो बहुत लोगों से मिली, but she, उनको पता था कि नहीं, those people are not what she wanted, है ना, पता लग जाता है ना, हर फीमेल को पता लग जाता है बहुत जल्दी से, और उनको अब क्लैरिटी बहुत थी कि उन्हें किस तरह का इंसान चाहिए. अब फाइनली फिर वो किसी दिन किसी रीजन से डॉक्टर के ऑफिस में गई, और जो डॉक्टर था, जो फिजिशियन था उनका डॉक्टर, उससे वो पहली बार मिल रही थी, और जैसे ही वो उससे मिली, उनको पता लग गया कि ये एग्जैक्टली उस तरह का पर्सन है जिस तरह की वो एफर्मेशन कर रही थी. एंड देन उसके बाद दैट डॉक्टर प्रपोज टू हर, और वो एग्जैक्टली वैसा ही निकला जैसे उन्होंने सोचा था. ही वॉज अ फॉर्मल फुटबॉल प्लेयर. He was a very spiritual in the sense that God fearing, doesn't need to be sitting in a temple and worshipping and all of that, or just sitting in the church. Okay, you can be spiritual, yet you can be, you know, not spending time sitting in a temple or something. So he was not like that, but he was a very spiritual, very strong, you know, an athlete, a former football player and all of that. Or finally, unki shaadi hui and they were very, very happy together. And that is how unki ye wish fulfill hui, kyunki unhone apne ko is dominant thought se emotionally bhi saturate kar diya tha, imagination kar karke. Okay, so yeah, we continue. Should I get a divorce? Divorce is an individual problem. It cannot be generalized. In some cases, of course, there never should have been a marriage. In some cases, divorce is not the solution, no more so than marriage is the solution for a lonely man. Divorce might be right for one person and wrong for another. A divorced woman may be far more sincere and noble than many of her married sisters who perhaps are living a lie. For example, I once talked with a woman whose husband was a dope fiend, an ex-convict, a wife beater, and a non-provider. She had been told it was wrong to get a divorce. I explained to her that marriage is of the heart. If two hearts blend harmoniously, lovingly, and sincerely, that is the ideal marriage. The pure action of the heart is love. Following this explanation, she knew what to do. She knew in her heart that there is no divine law which compelled her to be browbeaten, intimidated, and beaten because someone said, "I pronounce you man and wife." या सो आई जस्ट टेक यू थ्रू दिस. इसमें डिवोर्स के बारे में लिखा हुआ है कि डिवोर्स लेना है कि नहीं लेना है, उसके लिए ये बताया हुआ है डॉक्टर जोसेफ मर्फी ने कि बहुत जनरलाइज व्यू है. मतलब जस्ट बिकॉज कभी कभी लगता है कि दो जने बिल्कुल ही गेट अलॉन्ग नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, फिर भी वो जबरदस्ती साथ रहते हैं बिकॉज सोशल नॉर्म्स, और फिर वो होता है इतने सालों से आप साथ रह रहे हो और फिर
you know, socially people know you as a husband and wife or whatever. So it is, there is no set rule ki theek hai divorce lena chahiye ki nahi lena chahiye. Kyunki shaadi ka reason kya hota hai? Aap lonely ho isliye shaadi kar rahe ho, or you want to spend a beautiful life with a partner together, aap isliye shaadi kar rahe ho. So इसलिए it is like, और ऐसा कुछ नहीं होता है कि अगर वुमेन का डिवोर्स हो गया तो शी इज नॉट अ गुड वुमेन. इसमें लिखा हुआ है डिवोर्स वुमेन कैन बी मच मोर सिंसियर एंड वेरी वेरी नोबल कंपेयर टू हर मैरिड सिस्टर्स जो जो शादी में कॉम्प्रोमाइज कर करके जी रही है. कम से कम इसने डिवोर्स ले लिया है, यू नो, लाइक सो शी इज वेरी सिंसियर. तो इसमें एग्जाम्पल में लिखा हुआ है दैट डॉक्टर जोसेफ मर्फी कह रहे हैं कि उन्होंने एक वुमेन से मिले थे जिनका हस्बैंड बहुत वो डोपिंग करता था, मतलब ड्रग्स लेता था, एक्स कन्विक्ट था, उसको मारता भी था, फिजिकल अब्यूज भी करता था एंड नॉन प्रोवाइडर था, उसके कोई नीड्स फुलफिल नहीं करता था, उसको पैसे नहीं दे रहा था. तो इस तरह का हस्बैंड था. तो उसको ये बार बार सब बोल रहे थे कि देखो अब शादी हो गई है, तुम डिवोर्स करना अच्छी बात नहीं होती है, तुम डिवोर्स मत करो, ठीक है. और वो बेचारी उस शादी में बहुत मुश्किल से यू नो लाइक कैरी ऑन करती जा रही थी. तो डॉक्टर जोसेफ मर्फी ने उसको एक्सप्लेन किया कि देखो शादी इस तरह से नहीं होती है. सो इवन आई एम स्ट्रिक्टली अगेंस्ट एनी फिजिकल अब्यूज. अगर किसी भी लड़की को फिजिकल अब्यूज सफर करना पड़ रहा है, शी शुड इमीडिएटली गेट आउट ऑफ दैट मैरिज. तो डॉक्टर जोसेफ मर्फी भी ये समझा रहे हैं कि देयर इज नो लॉ दैट सेज कि आपको बीटिंग को यू नो सफर करना चाहिए. मतलब कोई लॉ नहीं कहती है कि आप शादी में रहो अगर आपको मेंटल या फिजिकल अब्यूज किया जा रहा है और आपका कोई रिस्पेक्ट नहीं है वहां पे. तो ठीक है, तो यही डॉक्टर जोसेफ मर्फी ने उसको समझाया दैट ऐसा नहीं है कि तुमको डिवोर्स नहीं लेना चाहिए. अगर इतनी सिचुएशन खराब है सो यू गो हैड एंड यू कैन गेट आउट ऑफ द मैरिज. लेकिन उन्होंने फिर समझाया कि देखो शादी जो होती है वो टू हार्ट्स का हारमोनियस ब्लेंड होता है ना. So it is a pure action of the heart of love. तो इस तरह से ये explanation उन्होंने उसको दिया तो उसको पता लगा that हाँ मुझको पिटना नहीं है. I don't have to be beaten by anybody, not by husband in my life. And just because किसी ने आपको husband and wife pronounce किया है church में. हाँ जी. Drifting into divorce. Recently. We have to read this last paragraph. Pardon. If you are in doubt as to what to do, ask for guidance, knowing that there is always an answer and you will receive it. Follow the lead that comes to you in the silence of your soul. It speaks to you in peace. Yeah. So ask for guidance. Talk to yourself. Har cheez mein, you have to look inwards. ठीक है, अगर हम पीपल प्लीजर होते हैं, अगर हम सोसाइटी के नॉर्म्स और ये फालतू की चीजों को देखते रहेंगे तो हमारी जिंदगी में एक्चुअली कभी पीस नहीं आता. ठीक है, बहुत ज्यादा रूल्स एंड रेगुलेशन. देयर आर सो मेनी वुमेन हु आर इन देयर 60s एंड 70s और जो इतने सालों से सिंगल रह रही हैं, इवन इन देयर 30s एंड 40s. वो इतनी यंग है, अभी इतने सालों से सिंगल रह रही है. ठीक है, लेकिन वो शादी इसलिए नहीं करती हैं दोबारा कि लोग क्या बोलेंगे कि ऑलरेडी बच्चे हो गए या डिवोर्स के बाद वो दोबारा शादी कर रही है, या जिनके हस्बैंड की डेथ हो गई है और वो सिंगल है ना, उनको पार्टनर चाहिए जिंदगी में. व्हाई कांट दे गेट मैरिड? देयर आर सो मेनी मेन, और मेन जो अकेले रह रहे हैं उनके पास वाइफ नहीं है, दे वॉन्ट अ पार्टनर. सोसाइटी के कारण ही तो वो दोबारा शादी नहीं करते, इस बारे में सोचते भी नहीं है क्योंकि उनके दिमाग में ये टैबू की तरह है that they should not, you know, like spend life with another man क्योंकि husband की death हो गई है या वो छोड़ के चला गया है या कुछ भी. तो इस तरह से बहुत कुछ करते हैं. तो इसीलिए it is like अगर बहुत ज्यादा, मतलब हमको वो सब देखने की जरूरत ही नहीं है. With the passage of time सब ठीक हो जाता है. ठीक है, और इन केस में भी जहाँ पे डिवोर्स का यहाँ दिया हुआ है तो डॉक्टर जोसेफ मर्फी ने इस फीमेल को बताया कि लुक इन वर्ड्स, मतलब अपने आप से पूछो कि इज दिस राइट रीजन जिस तरह से शादी चल रही है, और क्या आप 2 साल के 3 साल के बाद 4 साल के बाद भी इसी तरीके से रह पाओगे किसी से मार खा खा के. ठीक है, सो ये सोच के आप सही डिसीजन लो. अपने आप से पूछो दैट यू वांट टू स्टे लाइक दिस इन योर लाइफ थ्रू आउट. ओके, सो दैट इज व्हाट डॉक्टर जोसेफ मर्फी सेइंग कि अपने सबकॉन्शियस से पूछो
और आप जब आप साइलेंस में होगे आपको आंसर आ जाएगा. जब पीस में हम होते हैं तभी हमको सही आंसर आता है सबकॉन्शियस से. दैट शुड यू डिवोर्स और नॉट. हाँ जी. ड्रिफ्टिंग इनटू डिवोर्स. रिसेंटली अ यंग कपल मैरिड फॉर ओनली अ फ्यू मंथ्स वाज सीकिंग अ डिवोर्स. I discovered that the young man had a constant fear that his wife would leave him. He expected rejection and he believed that she would be unfaithful. These thoughts haunted his mind and became an obsession with him. His mental attitude was one of the separation and suspicion. She felt unresponsive to him. It was his own feeling or atmosphere of loss and separation operating through them. This brought about a condition or action in accordance with the mental pattern behind it. There is a law of action and reaction, or cause and effect. The thought is the action and the response of the subconscious mind is the reaction. His wife left home and asked for a divorce, which is what he feared and believed she would do. Okay, so this is just an example ki hamare dimag mein jo hota hai wohi humko reality mein milta hai. What you hold in your head is what you hold in your hand. Okay, so your thoughts become a reality. Thoughts become things. ये चीजें हम हमेशा से पढ़ रहे हैं. इसमें भी हमने पढ़ा था your thoughts and emotions are God because they are creating your reality. है ना? तो इसमें ये था एक मैन, वो मतलब ये यंग कपल था, उनकी कुछ महीनों पहले शादी हुई थी और वो डिवोर्स लेने के लिए गए कोर्ट में. तो वहां बाद में पता लगा कि एक्चुअली वो जो हस्बैंड था उसको बचपन से ही कुछ फियर था. कई होता है ना, मन में फियर रहता है क्योंकि शायद आपका कुछ ऐसा एक्सपीरियंस हो चुका है पहले कि लोग छोड़ के चले जाते हैं. कभी कभी ग्रैंड पेरेंट्स की डेथ हो जाती है तो आप हमेशा से लोगों को फिर अपनी तरफ से चिपका के रखते हो बिकॉज आपको डर लगता है कि वो आपको छोड़ के चला जाएगा पर्सन. तो इस तरह से तो उसको ये वाला फियर था और ये इतना डोमिनेटिंग फियर था दैट मतलब उसको ये लगता था कि नहीं, मेरी बीवी मुझको छोड़ के चली जाएगी. लाइक नई नई शादी हुई थी, उसको हमेशा ये लगता था मेरी बीवी मुझको छोड़ के चली जाएगी और अनफेथफुल है. और बार बार उसको डाउट की तरह देखता था कि वो कुछ कुछ कर रही है, किसी और लड़के से बात कर रही है, यू नो, इस तरह से. तो वो सारा, वो जो सारी चीज थी वो उसके दिमाग में थी, जो फियर और डाउट और यू नो रिजेक्शन वाली जो फीलिंग थी कि मुझे सब रिजेक्ट कर देते हैं, यू नो मेरी बीवी अनफेथफुल है, वो सबसे ऐसे हंस हंस के लोगों से बात करती है, या इस तरह की चीजें जो उसके दिमाग में थी. तो उसको बार बार वो सोचता था कि अनफेथफुल है और ये इस तरह सा. और ये वाले जो थॉट थे ना, ये उसके दिमाग में इतने ऑब्सेशन की तरह डोमिनेटिंग हो गए और पूरे टाइम शक करता रहता था वो अपनी बीवी के ऊपर, चाहे वो जो भी करे. ठीक है. और इस तरह का मेंटल एटीट्यूड जो था ना, सस्पिशन का, सस्पिशियस मीन्स कि आप शक की नजरों से देख रहे हो अपने पार्टनर को. ठीक है. तो उसको बहुत बुरा लगता था लड़की को, बिकॉज वो बड़ी मजेदार सी थी. ठीक है. तो उसको बहुत बुरा लगता था कि ये इस तरह से पूरे टाइम घर का एटमॉस्फेयर ऐसे ही करके रखता है जैसे कोई लॉस एंड सेपरेशन हो रहा है और इस तरह का. ठीक है. और वो इस तरह पे मतलब उसको इतना क्लॉस्ट्रोफोबिक उस लड़की को लगने लगा कि उसको लगता था क्या है, मतलब मैं तो कुछ कर ही नहीं पा रही हूँ, तो जो करती हूँ उसके लिए ये बोलता है कि अनफेथफुल है या वो नहीं है, ये नहीं है. तो फिर डॉक्टर मर्फी ने समझाया है कि यही लॉ ऑफ एक्शन एंड रिएक्शन होता है. एक्शन उसके दिमाग में चलता रहता था क्योंकि हमेशा शक की नजरों से देखता था अपनी बीवी को, और रिएक्शन वो मिला कि उसकी बीवी कहती थी कि अब मैंने तुम्हारे साथ नहीं रहना, आई डोंट वांट टू लिव विद यू एनीमोर. एंड इवेंचुअली टुगेदर दे वेंट टू टेक अ डिवोर्स. ओके. सो फाइनली उसकी वाइफ लेफ्ट द होम एंड आस्क फॉर अ डिवोर्स विच इज वॉट ही फियर्ड एंड बिलीव शी वुड डू, बिकॉज ये उसी ने अट्रैक्ट किया था हस्बैंड ने बार बार ये सोच के कि वो उसको छोड़ के चली जाएगी, अनफेथफुल है, दूसरे लड़कों से बात करती है, ये करती है, वो करती है. फाइनली वो छोड़ के चली गई उसको. अब उसने किसने अट्रैक्ट किया, उसी लड़के ने, क्योंकि डोमिनेट इतने स्ट्रॉन्ग इमोशनल थॉट थे ना. कहते हैं ना, जब इमोशन को आप अपने सोच के साथ में जब कंबाइन कर देते हो तो उसकी पावर बहुत होती है. तो उसका इमोशन भी था स्ट्रॉन्ग, शक एंड यू नो ऑल ऑफ दैट, और इस तरह से बीवी उसको छोड़ के चली गई उसकी. तो दैट्स हाउ इट एक्चुअली फंक्शंस. ठीक है. अब हम नेक्स्ट कल पढ़ेंगे. थैंक यू सो मच पूनम, वी विल बी एबल टू रीड ओनली सो मच टुडे. थैंक यू मैम.
आराम आराम से धीरे धीरे समझा समझा के पढ़ने के लिए कोर्स बिगिंस इन द माइंड. एनीवन वांट्स टू शेयर और ऐड एनीथिंग? मैं एक चीज पूछना चाहती हूँ रीना देसाई मैम. जैसे हम मैं अपने बेटे के लिए मैरिज के लिए मैच देख रहे हैं, तो मैं अगर अफर्मेशन करूं तो अपनी डॉटर इन लॉ के लिए करूं या अपने बेटे के लाइफ पार्टनर के लिए करूं? बेटे की लाइफ पार्टनर के लिए करो. दैट उसको जिस तरह की मतलब दैट यू नो लाइक थैंक यू से शुरू करना पड़ेगा और आपको ही करना पड़ेगा. दैट यू आर गेटिंग एन आइडियल you know daughter-in-law in the house who keeps the whole family united like one big family and who is very happy and jovial person and she is the person of my son's choice. theek hai kyunki uski free will important hoti hai. I'm sure uske dimag mein koi image hogi. nahi hai to aap kabhi aise light moment jab ghar mein chal raha hai to usse puchna ki tumhe kaisi biwi chahiye. let him say that. okay, that should become your prayer. So, मतलब दोनों चीजें कंबाइन कर सकते हैं. मतलब हाँ, मतलब ऐसे जो फैमिली को यूनाइट करके रखे ये जेनेरिक प्रेयर होती है कि ऐसे जो पूरी फैमिली को, ऐसा नहीं कि जो माँ बाप को अलग कर रही है, जो उसके दोस्तों के पास नहीं जाने दे रही है, जो कह रही है कि मैं घर पे हूँ यही रहो मुझसे बात करो मेरे साथ टाइम स्पेंड करो पिक्चर भी मेरे साथ देखो पार्टी भी मेरे साथ करो यू नो उनसे बात मत करो इनसे बात मत करो. ऐसी भी लड़कियां होती हैं. ठीक है, तो इसलिए एक जो फैमिली को यूनाइटेड रख पाए पूरी फैमिली को, शी इज द यूनिफाइंग फैक्टर ऑफ योर फैमिली, यू नो दैट शुड बी योर डोमिनेंट प्रेयर. एंड इफ समबडी इज अ यूनिफाइंग फैक्टर इन योर फैमिली, ऑब्वियसली दैट गर्ल इज गोइंग टू बी नाइस, जो उसको अपने हस्बैंड को अपने पेरेंट्स से कनेक्ट करे, उस मतलब लड़के के पेरेंट्स से मतलब आपसे वो कनेक्ट करे, जो हर ओकेजन को साथ में मनाए, सेलिब्रेट करे लाइफ, सेलिब्रेट करे पूरा फैमिली एटमोसफियर. प्लस जो ट्रेट्स हैं वो उसके वैसे होने चाहिए जैसे आपका बेटा चाहता है, क्योंकि उसकी फ्री विल ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है. सो अ पर्सन ऑफ हिज चॉइस ये भी, बट जो बाकी की जनरल प्रेज होते हैं दैट शी शुड बी वेरी नाइस हैप्पी पर्सन, बिकॉज इट इज ओनली हैप्पी पीपल हु कैन मेक अदर्स हैप्पी. है ना, जो आज के एफर्मेशन में भी हमने यही देखा था, जो इसका 3 डिवोर्स हुआ था उसने यही कहा था दैट समवन हु गिव्स मी हैप्पीनेस एंड इज वेरी हैप्पी. दैट राइट मैम, थैंक यू सो मच. चढ़ाने लगी तो वो बिल्कुल बादल में थे, दिख नहीं देते, बट पता चल रहा था कि पीछे इधर ही है ब्राइटनेस के कारण. तो लाइक थोड़ा डिफिकल्ट भी हो रहा था कि उनको देखना ना, क्योंकि वैसे लाइट बहुत थी तो शाइन बहुत था. तो बट मैं उनको कल देखती रही और मैंने कहा नहीं, आई वांट टू सी यू प्लीज, मतलब जो भी मैं बोलती हूँ मंत्र वगैरह मेरे को आपको देखना है. एंड मैम मतलब इन फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में, आई थिंक 4-5 सेकंड में, जो कि बिल्कुल नहीं लग रहा था, एकदम लिटरली सारा हट गया और मैम बिल्कुल विजिबल हो गया वो. सीरियसली मतलब आई वॉज सो सरप्राइज की. सो इट्स अ शेयरिंग मैम. हेलो, sorry, I was on mute and I was talking. I said, yeah, the sun always shows up and it's really beautiful. It always talk to the universe, talk to sun. It will always, like, even if you tell Mother Earth and you say that I really want to see very beautiful multicolored flowers right now, आपकी नजरें वहां जाएंगी जहां पे बहुत multicolored flowers होंगे, like अलग अलग रंग बिरंगे फूल होंगे, you know. So daily I talk to them. Not daily, I talk to them. Yeah. Wonderful, great, yeah, this is how powers get realized. All right, then. मैम आज आपका आउटफिट बहुत प्रिटी लग रहा है, सिंगापुर का है क्या? Thank you so much. I've just about come back to Delhi late night. So thank you all so much, and so we'll just okay wrap up and have a beautiful Wednesday. It is today, right? Have a yes. beautiful Wednesday. It's right midweek. And we'll see you all tomorrow. Bye-bye. Thank you. Thank you, ma'am. Bye. Bye, ma'am. Bye-bye. Bye-bye.